मैं जानवी अपने चैनल फूडीज हब पे आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे गिलोय काढ़ा, जिसके लिए हमने आवश्यक सामग्री रख ली है। इधर 3 पीस गिलोय के रखे हैं जो मैंने क्रश करके रख लिए हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक, वो भी मैंने क्रश कर लिया है। और ये लेमन ग्रास है और सिनेमन, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। हाफ टी स्पून अजवाइन और छोटा टुकड़ा गुड़ और 2 लौंग। अभी हम इसको 250 ml वाटर लेंगे और उसको गैस पे रख देंगे। अभी हम सारी चीजें वाटर में डाल देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट तक बॉईल होने के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा उबल रहा है। अभी इसको 5 मिनट और लगेगा। 5 मिनट बाद हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा सर्व करने के लिए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गिलोय एक इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाता है। ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद है। आप इसको बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी दे सकते हैं। ये कोई साइड इफेक्ट नहीं करता। इसमें पड़ी हुई जो भी चीजें हमने डाली हैं वो सब बहुत ही फायदेमंद है। कोल्ड के लिए, कफ के लिए, सर्दी खांसी, यहाँ तक कि साइनस वगैरह के लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है। तो ये काढ़ा आप जरूर बनाएं और बताएं हमें कि कैसा है, कैसा लगा आप सबको। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। अभी हम इसे सर्व करेंगे। हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। प्लीज़ दोस्तों, आप सब इसको ट्राई करें और बताएं कमेंट सेक्शन में जाके कि यह कैसा रहा है। और ये आप किसी भी कोल्ड हो या फ्लू हो, किसी भी बीमारी हो, ऐसी बुखार टाइप की, तो आप उसमें ये बनाकर दे सकते हैं। मैं अपने घर में हमेशा ये बनाती हूँ और ये बहुत ही फायदेमंद है। सो प्लीज़ आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और बताइए कि कैसा है। और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।